तो ये देखिए हमारे सामने क्या ये वाह क्या 1 नंबर नंबरिंग सिस्टम। चलिए फटाफट से पेपर को हटाते हैं। वाह ये देखिए क्या है। वाह जेसीबी है कितना सुंदर। चलिए फटाफट से हम लोग निकालते हैं। ये हम लोग देखिए बाहर निकाल चुके हैं। देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखिए फटाफट से चलाते हैं इसको है और ढूंढते हैं हमें खिलौना और कौन कौन सा मिलता है। तो चलिए फटाफट से हम लोग यहाँ पे खुदाई करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पे देखिए हम लोग खुदाई करना शुरू कर दिए हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या मिलता है यहाँ पे है। तो वाह ये देखिए क्या मिला है। वाह कितना सुंदर मंकी मिला है। देखिए काफ़ी सुंदर देखने में लग रहा है। ये ग्रीन कलर का है जो कि चलिए फट देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। फटाफट से हम लोग यहाँ पे खड़ा कर देंगे और हम लोग फिर आगे ढूंढेंगे और हमें कौन से खिलौने मिलते हैं। तो हम लोग यहाँ देखिए खड़ा कर दिए इसको है और हम लोग चलिए फटाफट से फिर से एक बार खुदाई करते हैं हम लोग चल करके हैं। तो ये देखिए जेसीबी को लेकर के हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे चलिए फिर से एक बार खुदाई करते हैं। तो ये देखिए खुदाई शुरू कर दी है। यहाँ पे क्या मिलता है। वाह ये देखिए क्या मिला है। वाह ये रेड कलर का गिटार मिला है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखिए काफ़ी बढ़िया लग रहा है। चलिए फटाफट से हम लोग यहाँ रख लेते हैं और हम लोग ढूंढेंगे आगे और कौन से खिलौने मिलते हैं। तो चलिए हम लोग सेकंड नंबर में चलते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। तो ये चलिए हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। वाह ये देखिए सेकंड नंबर यहाँ पे। चलिए पेपर को फटाफट से हम लोग हटाते हैं और देखेंगे और क्या मिलता है यहाँ पे है। तो ये देखिए पेपर को हटा दिए। वाह ये क्या मिला है। वाह रेड कलर का बस मिला है जो कि काफ़ी सुंदर देखने में लग रहा है। चलिए फटाफट से हम लोग चलाते हैं। वाह कितने अच्छे तरीके से ये रन कर रहा है। तो चलिए फटाफट से हम लोग आगे चल करके यहाँ पे छोड़ देंगे और हम लोग उसके आगे बढ़ेंगे और हमें कौन सा खिलौने मिलता है सब हम आपको चल करके दिखाएंगे। तो चलिए हम लोग यहाँ 3 नंबर में देखते हैं क्या मिलता है। 3 नंबर के चलिए पेपर को हटाते हैं यहाँ से हैं। वाह ये देखिए क्या मिला है। वाह वाइट कलर का ये क्या मिला है। रेसिंग कार जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो चलिए फटाफट से हम लोग यहाँ से चलाते हैं इसको है। तो चलिए फटाफट से किसी प्लेन जगह पे चलाते हैं इसको। वाह देखिए कितने सुंदर तरीके से ये आगे फटाफट से भाग रहा है। वाह बहुत ही अच्छा चल रहा है ये। तो चलिए इसे वन टाइम हमें और चलाते हैं एक बार है। तो चलिए फटाफट से वाह कितने सुंदर तरीके से ये आगे भाग रहा है। ये देखिए बच्चों आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करो। फटाफट से सब्सक्राइब करो बच्चों चैनल को। तो चलिए फटाफट से वाह कितने बहुत ही अच्छे तरीके से ये चल रहा है। देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग रख देंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। चलिए फटाफट से इसे हम लोग रख देते हैं बास्केट के अंदर। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और हमें कौन से खिलौने मिलते हैं। तो चलिए फटाफट से बास्केट के पास चलते हैं। तो ये देखिए हम लोग बास्केट के पास आ चुके हैं और इसे हम लोग फटाफट से बास्केट में रख देते हैं। तो चलिए बास्केट में इसको हम लोग रख करके आगे बढ़ेंगे और हमें कौन से खिलौने मिलते हैं सब हम आपको फटाफट से उसके बाद दिखाएंगे। तो चलिए हम लोग चलते हैं उसके बाद ढूंढते हैं और क्या मिलता है। ये 4th नंबर में क्या मिलता है। तो ये चलिए पेपर को फटाफट से यहाँ से हटा रहे हैं। वाह ये देखिए पेपर को हटा दिए। वाह ये क्या मिला है। देखिए ये हेलीकॉप्टर मिला है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये देखने में चलिए फटाफट से इसे हम लोग चला करके आपको दिखाते हैं ये कैसा चलता है। तो ये देखिए इसके नीचे एक धागा दिया हुआ है। जैसे ही इसे छोड़ेंगे ये बहुत ही अच्छे तरीके से ये रन करेगा इसका पंखा। तो चलिए छोड़ते हैं। वाह कितने सुंदर तरीके से ये रन कर रहा है। ये देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से ये चल रहा है। देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग बास्केट में रख लेते हैं और हम लोग इसके बाद आगे बढ़ेंगे और हमें क्या मिलता है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और कौन से खिलौने मिलते हैं ढूंढेंगे। वाह ये देखिए क्या मिला है। ये देखिए पेड़ के ऊपर ये क्या मिला है। वाह ये ग्रीन एप्पल मिला है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखिए तो चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग बास्केट में कलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आगे बढ़ेंगे और कौन से खिलौने मिलते हैं सब आपको ढूंढेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ढूंढते हैं क्या मिलता है। तो ये देखिए हम लोग को क्या मिलता है। चलिए ढूंढते हैं। वाह ये क्या मिला है। देखिए वाह ये की लॉक मिला है डोरामेंट का जो कि काफ़ी देखने में सुंदर लग रहा है। तो चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग बास्केट में रख लेंगे और उसके बाद हम लोग आगे ढूंढेंगे और कौन से खिलौने मिलते हैं। तो चलिए हम लोग फटाफट से इसे भी रख लिए हैं और हम लोग आगे बढ़ते हैं और कौन से खिलौने मिलते हैं सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसके बाद वाह ये देखिए क्या मिला है। ये देखिए ग्रीन कलर का क्या मिला है। बाइक मिला है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए फटाफट से हम लोग चलाते हैं। वाह कितने अच्छे तरीके से ये रन कर रहा है। ये देखिए कि बहुत ही अच्छे तरीके से ये रन कर रहा है। तो चलिए फटाफट से हम लोग बास्केट में चल करके रख देते हैं। तो ये देखिए बास्केट के पास आके और इसे भी हम लोग रख दिए हैं। तो चलिए फटाफट से हम लोग आगे ढूंढते हैं और क्या मिलता है। तो वाह ये देखिए क्या मिला है बच्चों। वाह ये क्या मिला है। वो नो देखो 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 ये देखो क्या मिला है। ये टेलीफोन मिला है जो कि देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। चलिए पिंक कलर का ये है। चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग बास्केट में कलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए इसे भी हम लोग रख लिए हैं बच्चों। चलिए हम लोग आगे ढूंढते हैं और क्या मिलता है हमें फटाफट से। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और देखते हैं। वाह ये देखिए 5th नंबर का पेपर यहाँ पे। चलिए पेपर को हम लोग फटाफट से हटाते हैं और ढूंढेंगे और कौन से खिलौने इसके नीचे हैं। वाह ये देखिए क्या है। वाह येलो कलर का ये क्या है। ऑयल टैंकर है जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए फटाफट से हम लोग चला करके आपको दिखाते हैं। वाह तो चलिए यहाँ पे रन कर रहा है। वाह कितने सुंदर तरीके से ये रन कर रहा है। चलिए फटाफट से इसे भी हम लोग बास्केट में कलेक्ट कर लेंगे। जो आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो। तो मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ।